अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? ये आप देख लें, बहुत ही प्यारा मौसम है, बारिश लगी हुई है और बारिश के साथ ये आप देख सकते हैं ज़लाबारी भी हो रही है। बहुत ही प्यारा मौसम बना हुआ है। ये आप बारिश में एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त मौसम बना हुआ है। आपको आज हम ये वीडियो में बता रहे हैं हम आए हुए थे खानपुर घूमने। यहाँ पर बारिश लगी तो यहाँ हमने स्टे किया है, तो ये आपको कुछ ये वीडियो में बता सकते हैं। बारिश में भी ये देख रहे हैं रेनफॉल हो रही है। बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा है। आप मौसम भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर तो बहुत ठंड हो गई है बारिश की वजह से, और रेनफॉल की वजह से बहुत ठंड हो गई है। बारिश स्पीड ही पकड़ के आ रही है, तेज बारिश हो रही है। ये साथ साथ आप देख सकते हैं रेनफॉल भी हो रही है। ये रेनफॉल भी तेज हो रही है। साथ बारिश बहुत ही प्यारा मौसम हो गया है।